So, hello everyone, I am saying from Dhuri, पंजाब। आज के इस ब्रांड न्यू वीडियो में मैं ले आया हूँ पार्ट 2। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि हमने अपने आइस हीरो से ये टाउन को किया था बर्बाद, और एक हेलीकॉप्टर को भी शूट किया था और वो मर गया था। और उसके बाद वही हेलीकॉप्टर रिस्पॉन होकर मुझे मारने आ गया और मैं मर गया। आज हम उसका बदला लेंगे। सबसे पहले हमें हेलीकॉप्टर चाहिए होगा। हेलीकॉप्टर देखता हूँ, अगर हेलीकॉप्टर तो होगा ही होगा। और हेलीकॉप्टर ढूंढने जाएंगे हम अपनी गाड़ी में। ये गाड़ी जब भी मैं गेम खेलता हूँ ना, ये गाड़ी हमेशा ही यहाँ पे होती है। बता यार हीरो। तो हेलो एवरीवन, मैं हूँ आपका पंपकिन रोपस फ्रॉग हीरो, पंपकिन फ्रॉग हीरो। तो ये देखिए, ये वाली गाड़ी हमारे पास हर रोज होती है। जब भी हरदन भाई ये गेम खिलवाता है, जब भी मैं ये गेम में आता हूँ तो ये गाड़ी होती है। तो मैंने सोचा कि यार इसका थोड़ा सा काम धाम भी लिया जाए। तो चलो हम अभी ढूंढेंगे अपना टैंक। देखते हैं यार टैंक। ये रहा टैंक, सामने दिख रहा होगा आपको। इट इज द टैंक। तो यहाँ की दूरी नाप लेता हूँ। ओह, तो मेरे पिछले पास से है। वहां से जाना पड़ेगा। वहां से मैं जाऊंगा तो क्या प्रॉब्लम है? तो मैं वहां से जाता हूँ। यार ये गलती से ब्रेक दबा गया था। हम अभी वहां से जाएंगे। ये देखिए, अब इतने ज्यादा बेकार लग्जरी रास्ते से जा रहे हैं। देखते हैं यार अबे यार हट पड़े रोड। हाँ, रोड क्लोज कर लगा। हमें कोई नहीं रोक सकता बे। तो तू कौन होता है हमें रोकने वाला? हमें तो ये भी नहीं रोक सकती। ओ यार, ये क्या हो रहा है मेरे साथ? आज ये गेम थोड़ी सी हैक हो रही है। तो ओ, ठोक डाला यार। तबाही करने के लिए अपना अभी टैंक तो मैंने लिया नहीं, लेकिन बंदा पहले ही ठोक डाला। और अपना बंदा इसके अंदर बैठा है, वो देखो, दिख रही है ना? अबे ओ वाह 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 टूपा। वाह जी, मैं तो यार लक्की हो गया, 4 टैंक आ गए। तो जिधर अभी हम जा रहे थे उसी टैंक की तरफ हम जाएंगे। ओए, मुझे ठोक डाला इसने। सो यार देखता हूँ, खटारा टैंक तो नहीं है कहीं। वो खटारा टैंक तो यार मुझे बिल्कुल भी नहीं चाहिए। यहाँ पे ज़्यादा तो वही होता है। ये रहा खटारा टैंक। ये यार मैच रोबोट बहुत ही ज़्यादा खटारा होता है इसका। मैच रोबोट है ना जो इसमें, यार इतना ज़्यादा खटारा होता है ना। लेकिन हम ये मैच रोबोट अभी लेगा। तो ये मैच रोबोट में हम बैठ गए हैं और मैच रोबोट तय करेंगे हम तबाही। अभी तो यार ये मिनी गन थी। ओ तेरी याओ।
Hey yo, yo, मैंने मार दिया। अबे यार, कोई से पुलिस वाले से हथियार भी क्या मिला है मुझे? बेकार पुलिस वाला। हाँ, फ्लेम थ्रो जला डालूंगा सब कुछ। अपनी गड्डी को भी जला देता हूँ। चल जला है, जला दी। अब फाड़ूंगा। फट गई। अब तेरी बारी आ गई है। याओ भूम। अबे यार, साइड पे भूम। अबे इसमें यार ये लाइटनिंग कम काम करती है। लाइटनिंग पावर, सी माई लाइटनिंग पावर। ओह, लाइटनिंग बिजली से मारूंगा। बिजली ने भी जला दिया। अब ये दोनों चीजें इकट्ठी काम करेंगी हमारी। अरे यार, मेरा लेवल अप हो गया। लेवल अप। अभी यार थोड़ी शहर में जाके भी तबाही हो जाए मेरे भाई, तो शहर में जाके भी हम अभी तबाही करने वाले हैं। कंटिन्यू विद मी यार। हद तू मिनिगन। यो I'm a yo. लूट बॉक्स। अभी हम खोलेंगे लूट बॉक्स। या कहीं लूट बॉक्स खोलते हुए मैं ना भूत हो जाऊं। ये देखते हैं ये क्या निकलता है ये छोटू में। ओह वाह, ओह वाह, आई गॉट इट। ओह यार, इसका हो गया। ओह ओह ओह। तो हम अभी मिलेंगे आपको अगले पार्ट में। तब तक के लिए
टाटा बाय बाय।